Hello, students. Good evening, all of you. Welcome to MD Public School online classes. I am Ajay. I teach science subjects. Thanks a lot, Big Ma'am, for decision online classes and every student provided. And thanks principal sir and all staffs. You know that in this time COVID-19 very spread and predators and protects sanitizer and hand wash permanently use और गवर्नमेंट ने इस टाइम जो स्कूल्स हैं, कॉलेज हैं, कोचिंग हैं, सभी क्लोज्ड हो गए हैं 31 अगस्त तक। तो आई एम रिक्वेस्टेड enjoy online classes and any doubt consult teachers. Today we'll start our first chapter, class 5th. Chapter names adaptation in animals. In this chapter we will study about. Now we discuss some intro to our chapter. Adaptation. What is adaptation? Adaptation means होता है अनुकूलन। मीन्स कोई भी जंतु हो या जीव हो अपने वास स्थान पर वो इन्वायरमेंट के आधार पर या इन्वायरमेंट बेस पे अपने आप को ढाल ले, वही क्या है? अडैप्टेशन है, अनुकूलन है। ओके। That animals are found in various type of environment. Animals जंतुएं पर्यावरण में विभिन्न प्रकार के पाए जाते हैं। जैसे दे आर फाउंड इन वाटर, वे जल में, ऑन लैंड स्थल पर, एंड इन एयर और हवा में। आपको पता है कि वाटर में भी जंतुएं पाए जाते हैं, एनिमल्स पाए जाते हैं, लैंड में भी पाए जाते हैं, एयर में भी पाए जाते हैं। ए प्लेस वेयर इन एनिमल लिव्स नेचुरली इज कॉल्ड इट्स हैबिटेट। एक स्थान जहाँ एक एनिमल्स प्राकृतिक रूप से या स्वाभाविक रूप से रहता है, उसे उसका हैबिटेट या निवास स्थान कहा जाता है। हैबिटेट मीन्स होता है निवास स्थान, मतलब वो जैसे जिस स्वाभाविक रूप से या जिस स्थान पे वो रहे उसके लिए सूटेबल हो, वही उसका क्या है? हैबिटेट है। ओके। डिफरेंट एनिमल्स हैव डिफरेंट फीचर्स विच हेल्प देम टू सर्वाइव इन देयर हैबिटेट्स। डिफरेंट एनिमल्स विभिन्न जानवरों में अलग अलग गुण, फीचर्स मतलब विशेषताएं होती हैं जो उन्हें अपने निवास स्थान में जीवित रहने में, सर्वाइव करने में मदद करता है। दे आल्सो अडॉप्ट चेंज अकॉर्डिंग टू द कंडीशन ऑफ द इन्वायरमेंट अराउंड देम। वे मतलब जो एनिमल्स हैं वे अपने आसपास के वातावरण के स्थिति के अनुसार, अकॉर्डिंग टू कंडीशन अपने वातावरण के स्थिति के अनुसार या कंडीशन के बेस पे जो भी चेंज होता है वही उसका क्या है? वही वो अनुकूलित करते हैं। मीन्स वे अपने आसपास के वातावरण के स्थिति के अनुसार परिवर्तनों को भी क्या करते हैं? चेंज को भी अनुकूलित करते हैं। ए सेट ऑफ चेंज विच हेल्प्स एन एनिमल to survive and adjust in its habitat is called adaptation. सेम वही है जो अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि परिवर्तनों का एक सेट, मतलब चेंजेस जो इन्वायरमेंट में चेंजेस होते हैं। कभी रेनी सीजन है तो 6 मंथ बाद हॉट डे एंड कोल्ड डे, तो हमेशा हमारा जो इन्वायरमेंट है वो चेंज होता रहता है।
तो चेंजेस का जो सेट है जो एक जानवर को अपने स्थान में जीवित रहने और समायोजित मतलब एडजस्ट करने में, समायोजित करने में जो मदद करता है, हेल्प करता है, वही क्या है? एडाप्टेशन। ओके, अब देखते हैं एडाप्टेशन एनिमल्स में कैसे हेल्प करता है, कैसे हेल्पफुल है। तो ऑब्टेन देयर फूड, उनका भोजन प्राप्त करें, मतलब वो जो भोजन जो प्राप्त करें वो ऐसा हो, वहाँ का क्या हो? एडाप्टेशन हो, वहाँ का क्या हो? अनुकूल स्थान हो। एंड फाइंड ए प्लेस फॉर द शेल्टर, आश्रय के लिए एक जगह का वो पता लगाएं, मतलब जहाँ वो रहें वो अच्छा स्थान हो उनके लिए। नेक्स्ट, फाइंड ए सेफ प्लेस फॉर ब्रीडिंग, प्रजनन, ब्रीडिंग मतलब अपने समान बेबी को जन्म देना। तो फाइंड ए सेफ प्लेस फॉर ब्रीडिंग, प्रजनन के लिए एक सुरक्षित स्थान खोजें। प्रोटेक्ट थेमसेल्व्स फ्रॉम देयर इनमी, अपने दुश्मनों से खुद को बचाएं। ओके, तो पहला चैप्टर का पहला टॉपिक है कि एडाप्टेशन फॉर डिफरेंट हैबिटाट्स। ओके, जानवरों में अनुकूलन या जानवरों में विभिन्न प्रकार के अनुकूलन। एक्वाटिक हैबिटाट, तो एडाप्टेशन फॉर डिफरेंट हैबिटाट्स, आइए इसको हम एक देखिए। सी जो एडाप्टेशन जो है क्या है? एडाप्टेशन डिफरेंट होते हैं, बट आपको टू स्टडी करना है। टू स्टडी फर्स्ट है एक्वाटिक हैबिटाट, और सेकंड है आपका टेरेस्ट्रियल हैबिटाट। ठीक, एक्वाटिक हैबिटाट मीन्स होता है जलीय वास स्थान और स्थलीय वास स्थान। तो एक्वाटिक जो होता है इसको भी 2 टाइप्स में बांटा गया है। फर्स्ट है अंडर वाटर एनिमल्स, और एक है हमारा एम्फीबियंस। तो अंडर वाटर जो जल के नीचे रहते हैं, एम्फीबियंस मीन्स होता है उभयचर प्राणी, मीन्स जो लैंड एंड वाटर बोथ दोनों में रहे उसको कहते हैं एम्फीबियंस, और जो केवल वाटर में रहे उसको कहते हैं अंडर वाटर एनिमल्स। अंडर वाटर एनिमल्स में भी 2 टाइप हैं। पहला है फ्रेश वाटर और दूसरा है साल्ट वाटर मीन्स होता है साल्ट वाटर एनिमल्स, मतलब खारे पानी के जंतु या खारे पानी में जो रहते हैं, या समुद्र में समुद्री जीव। और फ्रेश वाटर मतलब मीठे पानी में जैसे आपके फिश हो गए, फिशेस। ओके, ठीक। अब आइए टेरेस्ट्रियल में। टेरेस्ट्रियल जो हैबिटाट्स होते हैं इसको भी
3 टाइप में बांटा गया है। कितने टाइप में? 3 टाइप में। फर्स्ट डेजर्ट, फर्स्ट आपका है डेजर्ट, पोलर और थर्ड है फॉरेस्ट। डेजर्ट मीन्स होता है जहाँ वेरी हॉट प्लेस पे जीव हों। पोलर रीजन जो बहुत ठंडे स्थान हैं या ठंडे हैबिटाट हैं। और फॉरेस्ट मतलब जंगलों में जहाँ ढेर सारे पेड़ पौधे होते हैं। डेजर्ट में जैसे आपका कैमल, पोलर में जैसे पोलर बियर हो गया, पोलर बियर। फॉरेस्ट में लायन, डॉग etc। ओके, अब आइए टॉपिक पे चलते हैं। तो सबसे फर्स्ट एक्वाटिक हैबिटेट, जलीय वास स्थान है, जलीय निवास स्थान। द एनिमल्स दैट हैव इन वाटर आर कॉल्ड एक्वाटिक एनिमल्स। जंतुएं जो वाटर में रहते हैं उसको क्या कहते हैं? एक्वाटिक एनिमल्स। सम एक्वाटिक एनिमल्स लिव ओनली इन वाटर। कुछ जो एक्वाटिक एनिमल्स होते हैं वे केवल वाटर में रहते हैं, जबकि सम लिव बोथ इन वाटर एंड ऑन लैंड। जबकि कुछ रहने वाले जो जंतु हैं वे वाटर और लैंड स्थल दोनों पे रहते हैं। जैसे आपका मेढक, फ्रॉग। अब इसको हम ग्रुप में डिवाइड करके अभी बताएं तो अभी मैंने बताया एक्वाटिक को 2 भागों में बांटा, 2 टाइप में बांटा गया, अंडर वाटर एनिमल्स और एम्फीबियंस। अंडर वाटर एनिमल्स को फ्रेश वाटर एनिमल्स और साल्ट वाटर एनिमल्स में बांटा गया। ओके, नेक्स्ट कि एक्वाटिक एनिमल्स में भी फ्रेश वाटर एनिमल और साल्ट वाटर एनिमल्स। एक्वाटिक एनिमल्स में फ्रेश वाटर एनिमल्स हैं और साल्ट वाटर मतलब मीठे पानी के जंतु और खारे पानी के जंतु पाए जाते हैं। तो एनिमल्स लिविंग इन रिवर, वे एनिमल जो रिवर, पॉन्ड्स, लेक्स आर नोन एज फ्रेश वाटर एनिमल्स। वे जंतुएं जो रिवर्स में, पॉन्ड्स में और लेक्स मतलब नदियों में, पॉन्ड्स तालाबों में, लेक्स आपके झीलों या लेक्स आर नोन एज फ्रेश वाटर। तो इस प्रकार के जंतु जहाँ पाए जाएंगे वो कहाँ पाए जाएंगे? फ्रेश वाटर एनिमल्स मतलब रिवर, पॉन्ड्स और लेक्स में जो रहते हैं जीव उसको क्या कहते हैं? फ्रेश वाटर एनिमल्स। नेक्स्ट, एनिमल्स लिविंग इन सी एंड ओशियंस आर नोन एज साल्ट वाटर एनिमल्स आर मेराइन एनिमल्स। वे जंतु जो समुद्र में और ओशियन जो गहरे पानी मतलब जो समुद्री है, ओशियंस जो महासागर से हैं वहाँ पे जो जीव रहते हैं उसको क्या कहते हैं? साल्ट वाटर एनिमल्स या मेराइन एनिमल्स। साल्ट वाटर में खारे पानी के जीव और मेराइन में होता है समुद्री जीव। द एनिमल्स दैट लिव बोथ ऑन लैंड एंड इन वाटर आर कॉल्ड एम्फीबियंस। अभी मैंने बताया कि एम्फीबियंस वे जंतु हैं जो दोनों स्थान पे रहते हैं, लैंड और वाटर दोनों में, जैसे आपका फ्रॉग। तो सम एक्वाटिक बर्ड्स आर आल्सो कंसीडर्ड एम्फीबियंस। एम्फीबियंस के बारे में पढ़ते हैं कि कुछ जलीय पक्षियों को उभयचर भी माना जाता है। कुछ जो जलीय जंतुएं हैं या पक्षी हैं उनको एम्फीबियंस माना है। जैसे आपका सी हार्स हो गया, ऑक्टोपस हो गया। ठीक, सी हार्स, ऑक्टोपस ये आपका फिश है, ये क्रोकोडाइल है, फ्रॉग है। देखिए क्रोकोडाइल के 2 प्रजाति होते हैं। ये जो क्रोकोडाइल है इसको हम हिंदी में घड़ियाल कहते हैं, और एक क्रोकोडाइल होता है जिसको हम मगरमच्छ कहते हैं। तो ये क्रोकोडाइल जो होता है ये घड़ियाल ये मीठे पानी में रहता है मतलब फ्रेश वाटर में, और जो आपका मगरमच्छ होता है वह गंदे पानी में भी या डर्टी वाटर में भी रहता है। इसके जो सिर होते हैं वह नुकीले होते हैं, स्ट्रीमलाइंड होते हैं मतलब सुडोल होते हैं, लंबे। जैसे लिजार्ड आप लोग देखे हैं तो लिजार्ड की तरह होता है, और जो
मगरमच्छ का जो सिर होता है वो फ्लैट होता है। ओके, तो पढ़ते हैं, स्टडी करते हैं। द एनिमल्स दैट लिव अंडर वाटर हैव स्ट्रीमलाइन्ड बॉडी। कुछ पानी के भीतर रहने वाले जानवरों के शरीर क्या होते हैं, सुव्यवस्थित या सुडोल। स्ट्रीमलाइन मीन्स होता है सुडोल या सुव्यवस्थित होते हैं। पॉइंटेड एट बोथ एंड्स एंड ब्रॉड एट द सेंटर। और उनका जो सेंटर है, सेंटर के जो दोनों ओर सिर होता है वो चौड़े हिस्से पर इंगित करता है, मतलब पॉइंटेड, उसके चौड़े हिस्से पे क्या करता है, पॉइंटेड करता है। इसके देख रहे हैं, इसके चौड़े हिस्से पे क्या करता है, पॉइंटेड करता है, मतलब स्थित होता है। इट हेल्प्स देम टू स्विम इजली। जैसे आप फिश में देख लीजिए, उसका सारा जो केंद्र होता है या सेंटर होता है वो दोनों सिर के बीचों बीच चौड़े हिस्से में होता है। तो वो इसलिए होता है कि इट हेल्प्स देम टू स्विम इजली, जिससे वे आसानी से क्या कर सकें, तैर सकें, स्ट्रीम कर सकें। ओके, फॉर एग्जाम्पल ए फिश, जैसे आपका क्या है, मछली एक फिश है। फिश हैज स्केल, फिश पे स्केल्स पाए जाते हैं। आप लोग देखे होंगे फिश पे एक ब्लैक कलर का स्पॉट होता है, हर जगह होता है, उसको स्केल्स कहते हैं। क्या कहते हैं, स्केल्स, और वो उसको हिंदी में सल कहते हैं। तो फिश हैज स्केल्स ऑन इट्स बॉडी विच प्रोटेक्ट इट फ्रॉम प्रीडेटर्स। मछली के शरीर पर जो सल्क होते हैं जो उसे शिकारियों से बचाए रखते हैं या बचाते हैं। ओके, अब आते हैं हम टेरेस्ट्रियल। ये आप देख रहे हैं, ये क्रोकोडाइल और ये फ्रॉग है, ये दोनों क्या हैं, ये आपके एम्फीबियंस हैं। ये क्या है, एम्फीबियंस हैं। ओके, एम्फीबियंस हैं। लेकिन जो फिश होता है ये एम्फीबियंस नहीं होता है। ओके, टेरेस्ट्रियल हैबिटाट स्थलीय निवास स्थान, जो स्थल पे रहते हैं या जो लैंड में रहते हैं। तो मैंने अभी बताया टेरेस्ट्रियल के बारे में, अभी बताया कि 3 प्रकार के, मतलब 3 टाइप के टेरेस्ट्रियल एनिमल्स होते हैं आपके, डेजर्ट प्लेस, पोलर रीजन और फॉरेस्ट। द एनिमल्स दैट लिव ऑन लैंड आर कॉल्ड टेरेस्ट्रियल एनिमल्स। वे जंतु हैं जो लैंड मतलब धरती या स्थल पर रहते हैं, उसको टेरेस्ट्रियल एनिमल्स कहते हैं। बट दे आर वेरिएशन इन द इन्वायरमेंटल कंडीशन ऑन लैंड। लेकिन भूमि पर जो लैंड है, लेकिन भूमि पर जो पर्यावरणीय स्थिति है, इन्वायरमेंटल कंडीशन है, में भिन्नताएं हैं। लेकिन भूमि पे जो पर्यावरणीय या इन्वायरमेंटल कंडीशन है उसमें क्या है, भिन्नताएं पाई जाती हैं, वेरिएशन पाई जाती हैं। सम एनिमल्स, मतलब यही जो भिन्नताएं पाई जाती हैं, इसी के कंडीशन के आधार पर जो टेरेस्ट्रियल हैबिटाट है उसको 3 भागों में बांटा गया। किसमें, डेजर्ट प्लेस, पोलर रीजन और फॉरेस्ट। तो सम एनिमल्स लिव इन वेरी हॉट प्लेसेस, सम इन वेरी कोल्ड प्लेसेस, वाइल अदर लिव इन ए थिक वेजिटेशन। कुछ एनिमल्स कहाँ रहते हैं, हॉट प्लेसेस में, मतलब गर्म स्थानों पर, उसको डेजर्ट प्लेस कहते हैं। और कुछ ठंडे स्थान पर रहते हैं, उसको पोलर रीजन कहते हैं। अदर लिव, और जो रहने वाले जंतु हैं वे थिक वेजिटेशन, मतलब फॉरेस्ट, वेजिटेशन मीन्स होता है जहाँ अधिक पेड़ पौधे हों, तो थिक वेजिटेशन जहाँ होता है वहाँ रहते हैं। तो वी कैन ग्रुप दीज प्लेसेस, तो आपको अभी मैंने बताया, डेजर्ट प्लेस, पोलर रीजन एंड फॉरेस्ट। ओके स्टूडेंट्स, अब इस टॉपिक पर मैं सेकेंड वीडियो आपको विल बी सून, जल्द ही प्रोवाइड कराऊंगा। थैंक यू।